में तुकाराम करके एक आदमी था। उसका मुर्गियों का एक बड़ा सा फार्म था। उसका एक बेटा भी था, प्रणय। प्रणय बहुत ही होशियार आदमी था, लेकिन उसकी एक ही कमी थी, वह बहुत आलसी था। एक दिन तुकाराम आकर प्रणय से बोला, अरे नालायक, तुम्हारा पढ़ाई खत्म करके 1 साल हो चुका है। कुछ काम धंधा करोगे नहीं? अरे पिताजी, क्यों परेशान कर रहे हो? आज की खाने में क्या है वो सोचिए पहले। मुझे तो कीमा पुलाव और मटन फ्राई चाहिए। जाओ, जाकर उसका इंतजाम करो। तुकाराम प्रणय की बातों से तंग आ गया और अगले ही दिन उसके साथ ही उसे अपनी मुर्गियों के फार्म में लेके जाता है। वहां पर पहले से ही सलीम करके एक आदमी काम कर रहा था। सलीम बहुत चालाक था। तुकाराम प्रणय को सलीम के पास लेके आया। अरे ओ सलीम, आजा। आज से तुम मेरे बेटे प्रणय को भी ट्रेनिंग दो। काम सब कुछ सिखा दो। मैं कुछ दिनों के लिए शहर जा रहा हूँ। वापस आने तक प्रणय को पूरा काम आ जाना चाहिए। जी सेठ जी, मैं सब कुछ संभालूंगा, आप चिंता मत करो। फिर सलीम अपने आप में ऐसा सोचने लगा, इसे यहाँ लाकर छोड़ दिया। अगर प्रणय यहाँ रहा तो मैं पैसे नहीं कमा सकता और मेरी नौकरी भी चली जाएगी। कुछ न कुछ करके मुझे इसको यहाँ से भगाना पड़ेगा। प्रणय, तुम पहले उन बोरियों से दाना निकाल कर यहाँ पर डालो ताकि सारी मुर्गियाँ आकर उसे खाएं। बाद में 10 बकेटों में पानी भर कर रखना। सिर्फ यही नहीं, तुमको एक दिन में 4 बार इन मुर्गियों की गंदगी साफ करनी पड़ेगी। मैं अभी घर होके आता हूँ। चलो चलो, काम शुरू करो। अरे अरे बाप रे, ये बोरियां तो बहुत भारी हैं और इतनी सारी गंदगी। सारी मुर्गियां तो जमीन पे ही दाना चुग रहे हैं और भीत भी यही कर रहे हैं। ये तो सारे फार्म को खराब भी कर रहे हैं। इसके बारे में कुछ सोचना चाहिए। अगले ही दिन प्रणय कुछ प्लास्टिक बॉटल्स लाकर उनसे ऐसा डिजाइन किया ताकि सारे मुर्गियां एक ही जगह आकर दाना खा सकें, और प्लास्टिक बॉटल से ही पानी पीने का इंतजाम भी किया। कुछ पुराने टायरों को लाकर